वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम ऑन माय चैनल। एक बार फिर से रिव्यू, और आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ अपने सैमसंग 3-in-1 कन्वर्टेबल फ्रिज का, जिसको मैंने फ्लिपकार्ट से 1 मंथ पहले ऑर्डर देकर मंगवाया था। और 1 मंथ के बाद अब मुझे ये कैसा लग रहा है, इसकी वर्किंग कंडीशन कैसी है, ये मुझे कितने में मिला, इसमें सामान किस तरह से रखना चाहिए, इसका टेम्परेचर कैसे सेट करना चाहिए, ये सब आप इस वीडियो के थ्रू जानेंगे। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें, पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों से भी शेयर कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं वीडियो को शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर आप एक गाड़ी खड़ी हुई देख रहे हैं और इसी गाड़ी में फ्लिपकार्ट वालों ने फ्रिज को लोड करके भेजा, और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि उन्होंने फ्रिज को बाहर कर दिया है। मैं 3rd फ्लोर पे रहती हूँ और इनके जो डिलीवरी बॉय होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। उन्होंने बहुत ही मेहनत से फ्रिज को मेरे 3rd फ्लोर पे पहुँचाया बिना कुछ नुकसान किए, और आप देख सकते हैं, आगे वीडियो में देखेंगे। साथ साथ मैं ये भी कह दूं कि अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हो, फ्लिपकार्ट से, अमेज़न से अगर आप फ्रिज मंगवाना चाहते हो, तो मेरा ये खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है कि आप आराम से आंख बंद करके मंगवाओ। वो लोग बहुत ही अच्छे से डिलीवर करते हैं और आपको काफ़ी सस्ता फ्रिज मिल सकता है शोरूम से। शोरूम का प्राइस और फ्लिपकार्ट का प्राइस काफ़ी डिफर होता है, आप देख सकते हो, सर्च कर सकते हो। अगर ऑफ़र आया हुआ है तो उस टाइम तो ज़रूर ऑर्डर कर दो। तो यहाँ पे मैं करने वाली हूँ अपने फ्रिज की अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हो कि आपके सामने ही फ्रिज अनबॉक्स हो रहा है और फ्रिज में कोई भी दिक्कत नहीं आई, कुछ भी स्क्रैच या कुछ भी टूटा फूटा हुआ पार्ट पुर्जा मुझे नहीं मिला है। इसके लिए मैं फ्लिपकार्ट को तहे दिल से शुक्रिया करती हूँ। अगर ऐसा कुछ हो भी जाता है तो आप उसी टाइम और डिलीवरी बॉय को बोलकर इसको रिटर्न करवा सकते हो। तो यहाँ पर है ये मेरा सैमसंग 3-in-1 कन्वर्टेबल फ्रिज और इसका मॉडल नंबर है RT28N3923R8/HL और इसका कलर है सैफ्रॉन रेड। और ये फ्रिज जो है फ्रॉस्ट फ्री है और इसकी प्राइस जो है 33,250 है, लेकिन ये मुझे मिला है सिर्फ और सिर्फ 25,000 कुछ रुपीज़ में, जो मैं आपको आगे इसका प्रूफ दिखाने वाली हूँ। आप वीडियो को आराम से देखें, पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ साथ मैं ये भी बता दूँ कि मैंने अपने चैनल पर रखा है गिव अवे कॉन्टेस्ट। जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस लाइक करेंगे, शेयर और कमेंट करेंगे, और जो सबसे ज़्यादा करेंगे, मेरे 1000 सब्सक्राइबर पूरा होते ही उन्हें मिल जाएगा 1000 का गिफ्ट। तो पार्टिसिपेट करें इस गिव अवे कॉन्टेस्ट में और 1000 जीत जाएं। तो फिर से मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि ये जो फ्रिज है, मैं 1 मंथ यूज़ करने के बाद इसे बहुत ही अच्छा पा रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है। डबल डोर है, कन्वर्टेबल है, आप इसके फ्रीज़र को फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हो और आराम से विंटर के सीज़न में पूरी फ्रिज को फ्रिज बनाकर, फ्रीज़र को फ्रिज बनाकर पूरा एक बड़ा स्टोरेज हो जाता है। आराम से इसमें सामान रख सकते हो। साथ साथ इसमें पावर फ्रीज और पावर कूल का ऑप्शन है, जो कि बहुत ही अच्छे से और बहुत ही जल्दी किसी भी चीज़ को कूल कर देता है। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, ये कवर है। जब भी आप अपने फ्रिज पर कवर लगाओ तो कॉटन के कपड़े का कवर लगाओ या जूट के कपड़े का कवर लगाओ। कभी भी प्लास्टिक नहीं यूज़ करो, क्योंकि इससे फ्रिज की गर्मी रिलीज नहीं हो पाती है और इससे कूलिंग इफेक्ट होता है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे मैं मॉडल नंबर दिखा रही हूँ, साथ साथ इसका प्राइस भी आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। इसका प्राइस मुझे 33,250 इस पर लिखा हुआ है, लेकिन ये फ्लिपकार्ट पे ऑर्डर करने के बाद मुझे ये सिर्फ मिला है 25,000 कुछ रुपीज़ में। मैं आपको आगे दिखा दूँगी कि ये मुझे कितने में मिला है विथ प्रूफ। और इसका कलर है सैफ्रॉन रेड, जैसे कि मैंने आपको आगे बताया है। और यहाँ पे आपका एक्चुअल प्राइस आपको दिख गया होगा कि इसका क्या है एक्चुअल प्राइस। और इसका जो टाइप है ये फ्रॉस्ट फ्री है। इसका ग्रॉस वॉल्यूम है 253 लीटर, स्टोरेज वॉल्यूम है 234 लीटर। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ इसका हैंडल कवर। ये हैंडल कवर भी मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है और इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, जो मैं इसका लिंक जो है ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख लीजिएगा कि मैंने इसको कैसे मंगवाया, किधर से मंगवाया। साथ साथ मैंने फ्रिज का मैट भी मंगवाया है, वो
दोनों की वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाल रखी है, आप मेरे चैनल पर सर्च कर सकते हो। ये फ्रिज की एक्सेसरीज़ है। आप इस तरह का फ्रिज मंगवा रहे हो तो फ्रिज मैट ज़रूर मंगवाइएगा, और कैसा मंगवाना है आप ज़रूर मेरे वीडियो को चेकआउट करो। मैं इसका लिंक ऊपर दे रही हूँ, या फिर मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक हो सकता है। तो ये है मूवेबल आइस मेकर, और आप इसमें आराम से आइस मंगवा सकते हो, और ट्विस्ट करके तुरंत जो है वो आइस बन जाती है और वो निकल भी जाती है। आप देख सकते हो कि पूरा आइस निकल चुका है। बहुत ही अच्छा वर्क करता है और बहुत ही स्पेशियस है। इसमें आप अच्छे से आराम से फ्रीज करके बहुत सारे सामान को रख सकते हो। तो अब मैं नीचे का हिस्सा खोल रही हूँ, और आप देख सकते हो कि ये कितना स्पेशियस है। मेरा काफ़ी सारा सामान बहुत ही अच्छे से अट गया है। अभी मैंने फ्रिज को सरियाया नहीं है, और मैं आपको एकदम जो सिंपल नॉर्मल घर में जैसी फ्रिज होती है वैसे दिखा रही हूँ। आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा, और नेगेटिव कमेंट प्लीज़ नहीं। नेगेटिव कमेंट वाले प्लीज़ आप कुछ सोच लो ना कि ये हर के घर में ऐसे ही होता है। और यहाँ पे मैं सारा आपको इसका दिखा रही हूँ कि ये कितने अच्छे से सामान इसमें फ़िट हो जाते हैं। तो ये फ्रिज जो है बहुत ही अच्छी है। अगर आप मंगाने के लिए सोच रहे हो, ख़रीदने की सोच रहे हो, तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हो। और मैंने फ्रिज के टेम्परेचर सेटिंग के बारे में भी बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। आप मेरा वीडियो चेक कर सकते हो। आप देख सकते हो मेरे चैनल पे टेम्परेचर सेट करने का एक बहुत ही अच्छा वीडियो बना हुआ है, आप ऊपर चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो। साथ साथ ये फ्रिज बहुत ही वेटेड होती है। आप इस फ्रिज को कभी भी स्टैंड पे ना रखना। स्टैंड पे रखने से फ्रिज का बैलेंस गड़बड़ा सकता है और फ्रिज गिर सकती है। तो यहाँ पर मैंने आपको बहुत सारी बात फ्रिज को लेकर बताई है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब करें, और तब